गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मुझे आपण पाखे सोया चिल्ली गोटे नुआ रेसिपी आपण पाखे शेयर करुच्ची। देखो सोया को प्रथम गरम पानी रे ताकू कि समय बतुरेकी चिपुड़ी भलसे रखीदी। तापर कॉर्नफ्लोर 2 चमच पकई, चाउमिन मसला किसी पकई। यहाँ वर्षा दिने खाया बहुत बढ़िया लगे चटपटा सोया चिल्ली। तापर काश्मीरी रेड चिल्ली किसी पकई देइची। तापर ताकू भलसे मैरिनेट करी 5-10 मिनट एमती भलसे रखीदेवी। तापरे कड़ाई रे तेल पकई, रिफाइन तेल किसी। तापर से मैरिनेट सोया को एमती किस समय एमती हल्का ब्राउन पर्यंत एमती भाजीदेवी भलसे। देखो भाजी सारापर काट देइची। तापर काटिकी रखी कैप्सिकम, कटा पियाज, कटा टमाटो आ किछि रसुण ताको एमती काटिकी एमती हल्का ब्राउन डीप फ्राए करवानी। हल्का फ्राए टिके करिकी ताको भाजीबा। कहीं चिल्ली रे डीप फ्राए हुए नी, हल्का फ्राए टिके हुए। तापर एमती से भजा सोया को एमती पकई देइची। तापर एमती पकई सारा तापर सोया सॉस पकईची। वर्षा दिने आपन सब कि आइटम करूचंदे आपन कमेंट द्वारा जनइबे। तापर टमाटो सॉस पकई देइची। आपन को यदि वीडियोटी भल लागुता लाइक सब्सक्राइब करेंगे आ शेयर मध्य करेंगे फैमिली सहित। तापर देखो शेजवानी चटनी रू गोटे चमच पकईची। चिल्ली रे शेजवान चटनी पकईले बहुत स्पाइस लगे। तापर चिल्ली फ्लेक्स किसी पकईची। तापर ओरेगान पाउडर टी पकईची। चिल्ली रे ओरेगान पाउडरटा पकईले भल लगे। आ चाउमिन मसला किसी पकईची। आप निश्चय मसला ट्राई कर खातु, बहुत बढ़िया लगे। तापर पछरे लुण पकईची। कहीं लुण आगे पकईले पानी बाहर से लुण हलदी पछरे पकई देइची। देखो ये सुंदर दिशुची लाल लाल होगी। वर्षा दिने खावाई रुटी भात सहित खावाई बहुत भल लगे। तापर गोटे कॉर्नफ्लोर स्लरी करी ताकू ढाली। तापर ताकू भलसे एमती गोलैदवा। देखो एमती फुटेवा पर्यंत एमती गोलैद। देखो पूरा होगला, अलरेडी होगला गोलैकी। देखो के सुंदर दिशुची देखौची। तापर रुटी भात आप जहाँ सहित खाईपर एमती सर्विंग करी एमती खाईपर। के सुंदर दिशुची। आप निश्चय खातु आ कमेंट द्वारा जनातु केमती लगुची। निश्चय रेसिपी ट्राए करूँ। वर्षा दिने बहुत बढ़िया लगे। रोची बाय।